हेलो पीपल, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू शो कड़क रिएक्शन। मैं मोहम्मद चावेस, मोहम्मद इनायत। आज हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं ट्रेलर के ऊपर जिसका नाम, जिस फिल्म का नाम है होम। होम, ओके। घर जो कि 19 अगस्त को अमेजॉन प्राइम में आने वाली है। अच्छा, इसमें है इंद्रांस, इनको हमने यू नो आई थिंक इसमें देखा है, वी हैव सीन हिम इन लॉट ऑफ मूवीज, श्रीनाथ भासी एंड विजय बाबू। आई थिंक दिस गाय हमने इन्हें कृति में देखा था शायद, नहीं? अच्छा, मलयालम है क्या? अच्छा, मलयालम पर। अच्छा अच्छा अच्छा, ओके, लेट्स स्टार्ट द रिएक्शन। उसके बाद इसके बारे में बात करते हैं। एक्चुअली में मुझे कुछ भी आइडिया नहीं था इस फिल्म के बारे में, ये क्या है, कैसी फिल्म है एंड ऑल। जैसे ही यू नो कमेंट बॉक्स में ज़्यादा सजेशन आ रहे थे कि यू नो इट्स अ न्यू मूवी, करो करो करके, सो वी आर रिएक्टिंग ऑन दिस। फर्स्ट विल वॉच, उसके बाद इसके बारे में मालूम भी करते हैं और इसके बाद बात भी करते हैं। उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल रिंग कीजिए फॉर मोर एंटरटेनमेंट, एंड यू कैन फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम, जिसके लिए डिटेल्स हमने दिए हैं। लेट्स स्टार्ट, लेट्स स्टार्ट। വിളിക്കുകയാണെങ്കിൽ ഭയങ്കര കളിയും ചിരിയും തമാശയൊക്കെ ആയിരിക്കും. അടുത്തതൊന്ന് നമ്മളെന്തെങ്കിലും പറഞ്ഞാൽ ഇങ്ങനെ രണ്ടൊന്ന് മൂളന് മാത്രമേ ഉണ്ടാവും. ആദ്യ പടം സൂപ്പർ ഹിറ്റാക്കി ഡയറക്ടർ എന്നുള്ള വിശ്വാസത്തിലാണ് വിശാലിനെ പോലെ ഇത്രയും ബിസി ആയിട്ടുള്ള സ്റ്റാർ നിനക്ക് ഓപ്പൺ ഡേറ്റ് തരാം. മൂത്ത മോന ഫിലിം ഡയറക്ടറാ, 7 ദിവസം കൊണ്ട് ക്ലൈമാക്സ് കംപ്ലീറ്റ് ചെയ്ത് വിശാലിനെ കേൾപ്പിക്കണം. സൂപ്പർ സ്റ്റാറേ അയാളാണെങ്കിൽ തീർന്നോ തീർന്നോ എന്ന് ഡെയിലി അവനംബിച്ച് ശല്യം. അപ്പുറത്തോല്ലം പോയ ഹോളിവുഡ് ഞാനൊന്ന് എഴുതി തീർക്കട്ടെ. ഫ്രിഡ്ജ് അതൊക്കെ ഉണത്, അകത്തൊന്നും ഇല്ലാതെങ്കിലും ഇടക്കൊന്ന് തുറന്നു നോക്കിയില്ലെങ്കിൽ മനസ്സിനൊരു വിഷമം. ഉറക്കത്തിൽ ഞെട്ടിയിട്ട് ഹാർട്ട് അറ്റാക്ക് വരുന്നു, ഫേസ്ബുക്കിൽ കണ്ടോ? പുട്ടു തൊണ്ട കുടുങ്ങി മരിച്ചു പോയർത്തന പറഞ്ഞ വിശ്വസിക്കൂ. ഓണ്ടായിരുന്നല്ലോ. എന്താടാ, എനിക്ക് എന്റെ മോന്റെ അടുത്ത് ഒരു 5 മിനിറ്റ് വന്നിരിക്കാൻ പാടില്ല. മക്കളെ പ്രശ്നം ഒന്നുമില്ല, മോനായിട്ട് 5 മിനിറ്റ് സംസാരിക്കണം. അമ്മ പറയണം പറയണം. ഇത് ശരിക്കും നടന്നോ? വിശ്വാസം വരണില്ലല്ലേ ഈ കഥയ്ക്ക്. അങ്ങനൊരു കുഴപ്പമില്ല, സത്യമായിട്ട് നടന്നതാടാ. അതിന് ഞാനൊന്നും പറഞ്ഞില്ലല്ലോ. പിന്നെ നിന്റെ മുഖത്ത് നോക്കുമ്പോ ഒരുമാതിരി വിശ്വസിക്കാത്ത പറഞ്ഞു. അന്ന് മുഖത്തേക്ക് നോക്കണ്ട, ഇത് നീ വിശ്വസിച്ചില്ലെങ്കിൽ പിന്നെ ഇനി പറയാൻ പോണത് നീ വിശ്വസിക്കത്തേയില്ല. വെരി ഗുഡ്, യാ അമേസിംഗ് കോൺസെപ്റ്റ്, അമേസിംഗ് കോൺസെപ്റ്റ്, വെരി ഗുഡ്. Only Malayalam industry can come up with such concepts and with such execution. Obviously. And itna bada risk. Indran, Srinath Bhasi, Vijay Babu, Manji Pillai, Nislin, Kaina Kari, Tankaraj, KP AC Lalita, Srikant, Murali, Johnny, Anthony, Polly Wilson, Mani and Pillai Raju, Anup Menon, Aju Varghese, Kiran, Aravind Kshan, Chitra, Priyanka Nair. यू नो द जो उनका बड़ा बेटा प्ले कर रहा था ना, जो द फिल्म मेकर, आई उनको मैंने आई थिंक इसमें देखा है, कुंभलंगी नाइट्स में शायद. ओके, आई डोंट रिमेम्बर इज नेम, बट ही इज़ अ वेरी गुड एक्टर एक्चुअली. ओके, उसके बाद इंद्रांस को तो हमने मलिक, आपने इन्होंने पूरी नहीं देखी मलिक. मलिक में यू रिमेम्बर द पुलिस ऑफिसर, वॉज अ वेरी थिन, ही इज द वन एंड ही इज अ लेजेंड, ही इज अ वेटरन एक्टर ऑफ मलयालम इंडस्ट्री. ही हैव डन लॉट ऑफ मूवीज एंड डेफिनेटली इट्स अ वेरी कुल कॉन्सेप्ट एंड वेरी गुड कॉन्सेप्ट. यू नो इट रिलेट्स कि हर किसी के घर की कहानी के जैसे, जैसे कि स्पेशली आफ्टर वर्क फ्रॉम होम और जो लॉकडाउन के बाद जो जो हुआ,
जिस तरह से घर के दुनिया बदली घर को लेकर, जहाँ पे घर घर बना उसके बाद में. एक्चुअली बिफोर दिस, लाइक बिफोर लॉकडाउन, होम वॉज नॉट होम फॉर अस. Home was only a resting place for us. We should, we used to go out and then we used to come home only to rest, eat one meal and then go back to our works. And if it's Sunday, you go out, you hang out around with your friends and then come home. Now, after lockdown, this is now, you know, people have understood the value of home and everything. Yeah. By staying at home. तो बेसिकली क्या होता है, घर से दूर जाके वैल्यू मालूम, यहाँ पे घर में रह के मालूम हुई वैल्यू. आई थिंक मोस्ट ऑफ द पीपल को वैल्यू मालूम रहती है, लेकिन दुनिया में इतने बिजी हो जाते हैं कि वो टाइम ही नहीं दे पाते, वो चाह कर भी टाइम नहीं दे पाते. मोस्ट ऑफ द पीपल थिंक कि यार फैमिली को टाइम देना है, कहीं बाहर जाना है, बैठना है, बात करना है, लेकिन उनकी लाइफ में इतना यू नो हेक्टिक स्केड्यूल रहता है कि वो चाह कर भी नहीं दे सकते. एंड वर्क फ्रॉम होम ने वो एक यू नो दिस कोविड सिचुएशन ने एक्चुअली वो एक यू नो अच्छा काम किया है. उसके अलावा तो कोविड से कुछ भी अच्छा नहीं हुआ. पॉल्यूशन कम कर दी. दिन में हर एक इंसान का ऑन एवरेज 4 घंटे बचते हैं, जैसे कि सवेरे उठना, तैयार होना, ब्रेकफास्ट करना, फ्रेश होना, फिर ट्रैवल करना, फिर जाके वहाँ पे अपने लॉगिन करना, फिर अपने सामान जमा करना ऑफिस में, लॉकर्स में जमा करना, फिर पार्किंग वगैरह वगैरह वगैरह, फिर लंच का टाइम वो निकाल के फिर घर को वापस आना. एटलीस्ट हर एक इंसान के 5 घंटे एवरी डे बच रहे हैं अभी वर्क फ्रॉम होम की वजह से. एंड जो 5 घंटों में क्या होता है, शायद वही स्टोरी बता रहे हैं. आई थिंक देयर इज वन राइटर हु वांट्स टू बिकम, एंड ऑल्सो देयर इज वन थिंग आई वाज टोल्ड द अदर डे, कि लॉकडाउन के बाद से लोगों ने अपना टैलेंट को डिस्कवर किया, बहुत सारे लोगों ने. एंड दैट्स व्हाई पीपल हैव कम अप विद, दैट्स व्हाई इंस्टाग्राम इज नाउ फिल्ड विद सिंगर्स एंड डांसर्स एंड पेंटर्स एंड ऑल द आर्टिस्ट्स हैव कम ऑन इंस्टाग्राम, स्पेशली आफ्टर लॉकडाउन. क्योंकि यहाँ पे क्या है कि लोगों ने अपने सबको एक्सप्लोर किया, नाउ दे हैव कम अप विद समथिंग ग्रेट व्हाट दे पोजेस. यस, एंड आई थिंक दैट्स व्हाई, दैट्स व्हाई यहाँ पे हो रहा है. वही होगा इसमें, वो यू नो वर्क फ्रॉम होम के बाद ही कम्स. एंड आल्सो हाउ द एल्डरली पीपल एट होम, दे डोंट नो हाउ टू यूज टेक्नोलॉजी, हाउ दे आस्क अस क्वेश्चंस. यू नो अब रिसेंटली ये बहुत चल रहा है, यू नो बहुत चल रहा है. आई हैव सीन अ लॉट ऑफ पीपल जो कि एल्डरली होते हैं, उनको नो दे डोंट नो टू यूज द फोन, बट स्टिल दे वांट टू लर्न, दे वांट टू सी ये यू नो ये व्हाट्सएप कैसे चलता है, फेसबुक कैसे चलता है, यू नो इंस्टाग्राम कैसे चलता है, फोटो कैसे खींचनी है, पेमेंट्स कैसे करने हैं, गूगल पे फोन पे वगैरह कैसा करना है. उसके साथ साथ क्या है कि इंस्टाग्राम कैसा, और ये अभी क्या है कि टिकटॉक आल्सो जब तक था तो बहुत लोगों का था. और एक क्या था कि अभी अपार्ट फ्रॉम ऑल दिस, इसमें क्या है कि दे आर वेरी क्यूरियस टू नो, और वो बोल रहे थे ना कि क्या बोल रहे थे वो, ये फेसबुक मैंने जो न्यूज़ देखते हैं आजकल कोविड के बारे में, कि नीम का पत्ता खाओ तो कोविड नहीं आएगा, नीम के पत्ते का ये करो तो नहाओ तो कोविड नहीं आएगा, ऐसे पता नहीं क्या क्या, दूध के दूध में नीम का पत्ता पीस के 4:30 बजे रात के उठ के पियो तो कोविड नहीं आएगा. तो ऐसा ऐसा होता है यहाँ पे कि अगर आप अपने लेफ्ट साइड के मिडिल फिंगर के या फिर राइट साइड फिंगर के नाखून को आप रोज कट करते रहोगे तो कोविड नहीं आएगा. हाँ. कुछ भी नॉनसेंस. सबसे जबरदस्त तो वो था, थाली बजाओगे तो कोविड नहीं आएगा, घंटी बजाओगे तो कोविड नहीं आएगा, कोविड चला जाएगा. तो ऐसे बहुत सारे थे, तो उस सब चीजों को उन्होंने कलेक्ट करके बनाया है. ओनली मलयालम इंडस्ट्री कैन डू दिस, अगेन अगेन आई से, वो छोटे छोटे मोमेंट्स को लेके वो जो डेयरिंग दिखाना कि ऐसे एक मूवी बनाना है ऐसे एक कॉन्सेप्ट के ऊपर, जो कि लार्जर देन लाइफ नहीं है, जो कि कंप्लीटली बहुत बेसिक है, ऐसे कॉन्सेप्ट के ऊपर मूवी बनाना, तो दैट्स वेरी उतना ही अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा. आई नो बिकॉज यू नो मलयालम फिल्म को आजकल यू नो एवरी इंडियन नो नाउ कि मलयालम इंडस्ट्री इज अ इंडस्ट्री जहाँ पर आपको बहुत अच्छा कंटेंट, प्लॉट, स्टोरी वगैरह मिलेगा, यू नो डिसेंट फिल्म मिलेंगे. एंड दैट्स द रीजन आई थिंक और OTT बहुत हेल्प भी कर रहा है लोगों को. यू नो रिसेंटली फिल्म्स को जो रिस्पॉन्स मिला है, वेदर इट बी मलिक और कृति और यू नो द सी यू सून, इरोल, ऑल दिस फिल्म्स जो कि OTT में आए थे, वेदर इट बी Drishyam 2 ऑल्सो. आई थिंक Drishyam 2 अगर थिएटर्स में आती तो बहुत सारे नॉर्थ इंडियंस नहीं देख पाते उस फिल्म को. एग्जैक्ट, यू नो बिकॉज OTT पे आने के लिए वक्त लग जाता और बहुत लोग जाते भी नहीं, बट OTT ने इतना उसको अच्छा रिस्पॉन्स दिया Drishyam 2 के. राइट नाउ हर कोई आई थिंक इंडियन ऑलमोस्ट ऑल द पीपल जिसके पास OTT यू नो अमेजोन प्राइम है, उन्होंने हर किसी ने Drishyam 2 अभी तक देख ली होगी. एंड और एक बात क्या है कि आजकल ना OTT सेंट्रिक मूवी, OTT मतलब के लिए क्यूरेटेड मूवी आ रहे हैं. देखिए जैसे कि ये मूवी होगी, इट्स कम्प्लीटली OTT क्यूरेटेड मूवी, OTT के लिए बनी है पिक्चर. यस, थिएटर्स के लिए नहीं है, थिएटर्स में शायद हो तो रिलीज नहीं हुई तो लोग शायद देखेंगे नहीं इसको. नहीं देखेंगे तो OTT के लिए, दैट्स ऑल्सो वेरी गुड पार्ट. मतलब
അല്ലാതെ യുനോ കേരള മേ ചൽ ജാങ്കി ഫിലിം അത് സൗത്ത് ഇൻഡസ്ട്രി സൗത്ത് ഇന്ത്യ ഫോർ ദിസ് മൂവി ഇൻ തിയേറ്റർ ദിസ് മൂവി യുനോ വോ നീ ജാങ്കി ബിക്കോസ് ഔർ ഡെഫിനറ്റ്ലി ജബ് തിയേറ്റേഴ്സ് ചലത്തെ തോ തിയേറ്റേഴ്സ് മേ കിത്ന കോമ്പറ്റീഷൻ ഹോത്ത ഐസെ ഛോട്ടെ മോട്ടെ ഫിലിമോ കോ കാ മോക്കാ മിൽത്ത യുനോ വോ ചാഹേ കിത്നി ഭി അച്ഛി ഹോ ഫിലിമേ ലേക്കിൻ ഉൻകോ വോ മോക്കാ ഹി നഹീ മിൽത്ത ആൻഡ് ദേ കൻ നോട്ട് ഈവൻ റിലീസ് ഇറ്റ് ഉസ് സമാനെ മോക്കാ നഹീ ദേതാ ബി ഉട്ടി ആയാ തോ ബി കര സക്തേ ഹൈ റിലീസ് കര സക്തേ ഹൈ ഡീൽ കോ ക്രാക് കർകെ Anyway, it was a nice trailer. I loved it. You know, we'll watch it, inshallah. Let's see. I think ek din hi baat. Oh no, okay, kal aane wali hai. Okay, so yeah, this was our reaction to Home Cut trailer. It was amazing. And jaane se pehle channel ko subscribe kar liye, notification bell ring kijiye for more entertainment. And you can follow us on Instagram. Its details humne diye hain. This is Mohammad Shavis. Mohammad Inayat. Signing off.